आज हम बनाने जा रहे हैं इजी राजमा। ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं है, थोड़े से इंग्रेडिएंट के साथ। चाहिए प्याज, टमाटर, बॉइल्ड राजमा एंड ऑयल, स्पाइसेस में लाल मिर्च, नमक, हल्दी, धनिया और ये जीरा। कुकर में हमने थोड़ा सा ऑयल डाला है। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम इसके अंदर मसाले डाल लेते हैं। स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च। एक्चुअली हम लोग थोड़ा सा तेज खाते हैं लाल मिर्च, तो हम थोड़े से ज़्यादा डालेंगे। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आपको किस तरीके से डालना है इसके अंदर, आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। या हल्का सा हल्दी पाउडर डालूंगी, धनिया पाउडर 1 चम्मच। अब मेरा थोड़ा सा ऑयल गर्म हो चुका है, तो ऑयल के अंदर मैंने जीरा डाला है। जब तक हमारा जीरा गर्म होगा, जीरे को हमें हल्का सा भूनना है। हल्का सा जीरा भूनते ही प्याज डाल देंगे। हल्का सा इसको स्टर फ्राई करें। जैसे हल्की सी ये ब्राउन हो जाएगी तो हम इसमें टमाटर डालेंगे। अब हमारी प्याज भून चुकी है, जितना हमें गोल्डन ब्राउन चाहिए तो उतना वो हो चुकी है। तो अब हम डालेंगे अपने टमाटर, जैसे हमने मसाले ऑलरेडी डाल रखे थे। अब हम इसको थोड़ी सी देर चलाएंगे और इसको तब तक हमारे को भूनना है जब तक हमारा तेल टमाटर ना छोड़ दो, टमाटर बिल्कुल मैश ना हो जाए इसके अंदर। देखिए अभी मैं मसाला भून रही हूँ। जैसे हमारा मसाला भुन जाएगा तो इसके अंदर हम राजमा, और जो उबले हुए राजमा का जो पानी था बचा हुआ, हम वो भी इसमें साथ में ही डालेंगे। हम कोई अलग से पानी नहीं डालेंगे, हम उसी पानी से ही ग्रेवी बनाएंगे। खीरी उबले हुए राजमा के पानी और राजमा, हम इसी में ही ग्रेवी भी बनाएंगे। अब ये देखिए हमारे टमाटर और मसाला भून चुका है और उसने साइडों से ऑयल छोड़ चुका है। अब इसमें हमें राजमा और ये पानी पूरा इसमें डाल देना है। अब हमें इसे 10 मिनट थोड़ा सा पकाना है। पकाने के बाद जैसे ही ये पक जाएगा तो हमारे राजमा तैयार हो जाएंगे। और मैं इसमें गरम मसाला बिल्कुल आखिरी में डालती हूँ, तो आप देखिएगा कि ये राजमा मेरे कैसे बने हैं और मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो हमारे राजमा रेडी हो चुके हैं। देखिए दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। मैंने इसमें अपना गरम मसाला थोड़ा सा डाल चुकी हूँ, तो आप देख सकते हैं अभी भी बने हुए राजमा। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे बताइएगा, मैं कुछ और भी बनाऊंगी। और बाकी वीडियो का सजेशन मुझे ज़रूर दीजिएगा कि मुझे किस तरह की वीडियोस बनानी चाहिए। थैंक यू गाइज।